अच्छा जी, मेरे पास ये चांद आल्टो आई है, इसकी डिग्गी लगी हुई है, ट्राई करनी है, बिल्कुल 0 मीटर हो जाएगी। अच्छा जी, इसकी डिग्गी बिल्कुल 0 मीटर हो गई है, बिल्कुल बेहतरीन हो गई है, कोई टक भी नहीं है इस पर, बिल्कुल भी फिनिशिंग हो गई है, पता ही नहीं चलता। अच्छा जी, इसकी डिग्गी फिनिशिंग होगी, बिल्कुल 0 मीटर हो गई है, किनारा बहुत बुरा लगा हुआ था इसका। बिल्कुल बेहतरीन हो गई।